बाल्टी गोश्त बनाने के लिए जिन अज्जा की ज़रूरत होती है वो मदरजा झेल हैं। अज्जा: बकरे या चिकन का गोश्त आधा किलो, नमक 1 चाय का चमचा, काली मिर्च 1 चाय का चमचा, अदरक लहसुन 1 खाने का चमचा, तेल आधा कप, कटे टमाटर 5 अदद, कटी हरी मिर्च 4 अदद, हरा धनिया 2 खाने के चमचे, सफ़ेद ज़ीरा 1.5 चाय का चमचा, धनिया 1.5 चाय का चमचा। तरकीब: एक पैन में आधा कप तेल गरम करके इसमें आधा किलो बकरे या चिकन का गोश्त 10 मिनट के लिए फ्राई कर लें। अब इसमें 1 खाने का चमचा अदरक लहसुन, 1 चाय का चमचा नमक, 1 चाय का चमचा काली मिर्च और 4 अदद कटी हरी मिर्च डालकर 10 मिनट के लिए फ्राई कर लें। फिर इसमें 5 अदद कटे टमाटर शामिल करके ढकें और हल्की आंच पर पकाएं यहाँ तक कि गोश्त गल जाए। अगर ज़रूरत हो तो पानी डाल दें। आखिर में 1.5 चाय का चमचा धनिया, 1.5 चाय का चमचा सफ़ेद ज़ीरा और 2 खाने के चमचे हरा धनिया छिड़कें और नान के साथ पेश करें।